हे गाइस, तो आज है क्रिसमस डे का दिन और मैं बना रही हूँ अपने घर में वेज कटलेट। ये रेसिपी मेरे बचपन की यादें ताज़ा कर देती हैं। जब मैं मासी के घर जाया करती थी तो ये दीदी बनाया करती थी और मुझे बहुत पसंद आया करती थी। मैंने उन्हीं से सीखी थी। तो मैंने बहुत सालों के बाद आज फिर इसको बनाया है। इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना रहता, बस आलू वालो और अपने पसंद की सब्जी वालो। मेरी पसंद की सब्जी मेन इसमें मटर, गोभी और गाजर मैं ज़रूर डालती हूँ। इसके अलावा कुछ डालूँ या ना डालूँ। और इस बार मैंने इसमें थोड़ा सा स्वीट कॉर्न भी ऐड करा है, बहुत ही अच्छा लगता है। बस इन सबको उबालो। इसमें खाली एक मसाला जाता है, गरम मसाला, बाकी नमक और धनिया पत्ता वगैरह। और इसमें मैदे की स्लरी बनाओ, ब्रेड क्रम्स बनाओ, उसमें कोट करो, तलो और इसको लहसुन की चटनी के साथ खाओ। बहुत ही यमी लगते हैं फ्रेंड्स।